इस मछली को नंगे हाथों से आज तक किसी ने नहीं पकड़ पाया, क्योंकि ये मछली इतनी खतरनाक और चालाक होती है जो अपने शरीर में किसी चीज को टच होने से पहले उस पर हमला कर देती है। लेकिन फिर भी ये लड़का हीरो बनकर इस मछली को इस लंबे झोले जैसे कपड़े की मदद से पकड़ने के लिए जाता है। फिर जैसे ही वो मछली इसके झोले के अंदर आती है तो ये दो आदमी मिलकर उसे खींचना शुरू कर देते, लेकिन आखिर में मछली इस पे हमला कर वापस पानी में कूद गई।